दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कितना ज़्यादा बारिश का मौसम है। देखिए बहुत ज़्यादा बारिश आ रही है, तूफान भी है साथ में। छत पे भी है बहुत ज़्यादा देखिए बारिश है और बहुत ज़्यादा हवा है। देखिए किस तरह से पेड़ बहुत ज़्यादा बारिश का मौसम है और बहुत तेज़ बारिश है। ये फसल को बर्बाद भी कर सकती है दोस्तों। तूफान बहुत ज़्यादा रहता है। इधर पर्वतीय इलाका है, यह पर्वतीय क्षेत्र है, इसी के कारण बहुत ज़्यादा बारिश रहती है।